हेलो गाइज, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज BSS स्प्लेंडर प्लस बाइक आया हुआ है जिसका ब्रेक दबाने पर बहुत ज़्यादा ही आवाज़ कर रहा है, जो प्रॉब्लम है इसका ब्रेक शू का। तो चलिए इतना जल्दी ब्रेक शू क्यों आवाज कर रहा है आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं कितना चिकना हो चुका है। जो हीरो का ब्रेक शू है, हीरो का ब्रेक शू में ज़्यादा आवाज़ करता है। इस तरह से अगर घिसने के बाद 2-4 दिन चलेगा, उसके बाद अगर पानी घुसेगा फिर से ऐसा दिक्कत हो सकता है और आपका ड्रम भी गड्ढा हो सकता है। इसीलिए हम ARB का ब्रेक शू लगाएंगे। ये ARB का ब्रेक शू है। तो चलिए ARB का ब्रेक शू ड्रम को घिसेगा नहीं और आपका आवाज